हेलो गाइस, आज आम गई झर्णा चाबले सब साइकेलत आज दिन साइकेलत आम फार्स्ट टाइम साइकेलत आई হে बेसि दूर ना आम घर पर मानने साइकेल मजाके पाँ सो আহি থাক दिल की धड़कन से तो आए जाना हमारे सब के हो जाए आना इस तार द्वारे तो कैसे सोए जाना इस तार द्वारे लो लो लोरी सुनाना दिल की धड़कन से तो आए जाना हमारे सब के हो जाए आना कभी कभी तो हमसे घबराना सभी को तुम ही समझ आना अभी तो हमने ही जाना तू कायना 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 लोरी सुनाना दिल की धड़कन से तो आए जाना हमारे सब के हो जाए आना इस तार द्वारे तो कैसे सोए जाना इस तार द्वारे लो लो लोरी सुनाना लोरी सुनाना लोरी सुनाना साइकेल थोड़ा जगह पाई गलो और आम साइकेल थम साइकेल साइकेल तुम्हारे बेयापति आगत आगत आहि पा पासपोर्ट रखो त्यार करो मोला सबिता पानी तुम्हारे को आलही ये कैसे देखला नदी আছে ওই বাড়ে না এই লেতরা পানি ধোয়া পিছত কয় না নহয় ই কোৱা নাইছিল না মই দেখা নাই ৰন্ধ কি কৈছে सेज दिल की धड़कन से तो आए जाना हमारे सब के हो जाए
जाए आना इस तार द्वारे तो कैसे सोए जाना इस तार द्वारे लो लो लोरी सुनाना हम लोग शॉर्टकट से जाएंगे ले बॉय। वो मछली नहीं है ये। मछली की तरह है लेकिन मछली नहीं है। ओ इधर नाम लिख के जाएंगे। आओ आओ सब लोग अपना अपना नाम लिखो। मेरे नाम कैसे लिखेंगे? ओ भाई साहब ये सांप है रे भाई या ये कहाँ कहाँ पर नाम लिखेंगे अपन? नहीं लिखेंगे, रुको मैं लिख के जाएंगे। नहीं होगा रे अपन से। अपन ने लिख दिया। लोग क्या नाम लिखा बताओ? ब्रो ब्रो आपका नाम बताओ क्या लिखा? अरे नहीं लिखा मैं। नहीं लिखा। उसका नाम है इधर ये बाशु और ये दोमालू। आई नो क्या क्या लिखा लेकिन लिखा हमको समझ में नहीं है क्या क्या लिखा है उसने। আমি আও পাবলে আছে অকমান দূৰ ঝৰ্ণা পামগে আৰু এক কিমান কিমান মান আছে ৰে? 12 কিলোমিটাৰ। আও 12 কিলোমিটাৰ কৃষ্ণ নাযাওঁ নেকি? তুমি কিমান কিলোমিটাৰ কবা? 1 কিলোমিটাৰ। 8 কিলোমিটাৰ। আধা কিলোমিটাৰ মইতো আহি পোৱা নাই, মই নাজানো কিমান কিলোমিটাৰ। ফাৰ্ষ্ট টাইম। ओ भाई साहब झरना कब पहुंचेंगे? केतिया के पामगे झरना। भाई झरना की जगह पामगे गांधी लाइट। ओए गोलू मां क्या परिस्थिति में कोई तो कुछ बोलो। दिल की धड़कन से तो आए जाना हमरे सब सब के हो जाए आना। टेल मी कभी कभी तो हमसे घबराना सभी सभी को तुम ही समझाना अभी अभी तो हमने ही जाना तू कायना कायना इतना बड़ा बड़ा हिलगुटी इधर। ये किसने लिखा कमेंट में बताइयो। ये देखो माटी कैसे पत्थर हो गया, मिट्टी कैसे पत्थर हो गया। हम तो गाछू का ही। हम लोग आए हैं सार्जन घूमने के लिए। झरना पहुंच गए क्या रे भाई? और थोड़ा दूर। ओ भाई साहब मैं इधर से नहीं जा सकते। ये क्या है? ये देखो ये देखो जगह से कला। ये सुरंग कैसा क्या है इसकी अंदर में? ओ भाई हम लोग इधर जा नहीं सकते। ये डिस्कवर के लोग क्या क्या करते हैं आई नो। झरना पर थोड़ी दूर है।
আমি আহি পালো ঝৰ্ণা ঝৰ্ণা চাবলৈ মন গৈছে বহুত পাই গলি ঝৰ্ণা ये देखो ओ झरना तब से तुम नजर में ओ भाई तो हो गए समा धीरे धीरे खालमा अब तो होना है वही जो ना तो देखे समा धीरे धीरे खालमा अब तो होना है वही जो बनाए जना हम तो उड़ गए उड़ गए उड़ गए तो गाल में लगाओ ऐसी अजनबी थी आपसी कि हमसे ना कभी कोई आपसी हम तो हो गए समा धीरे धीरे खालमा अब तो होना है वही जो बनाए जना हम तो हो गए समा धीरे धीरे खालमा अब तो होना है वही जो बनाए जना हम तो उड़ गए उड़ गए उड़ गए हम तो हैं समय हम तो हैं जमीन हमसे ना कभी हम तो हैं समय हम तो हैं जमीन हमसे ना कभी हम तो हो गए समा धीरे धीरे खालमा हमसे ना कभी हम तो हो गए समा धीरे धीरे खालमा हमसे ना कभी তো হেল্ল' গাইছ গা চা ধোৱা হৈ গ'ল চ' এতিয়া যাবলৈ আছে যাব লাগিব বাই বাই ঝৰ্ণা চ' এতিয়া ব্লগটো খতম